हाय हाय, कितनी गर्मी हो रही है यार। हाँ। कहाँ खड़ी करी है गाड़ी? अरे आ गई बेबी, बस ये रही ना, ये रही। चलो। क्या हो गया? हाथ जल गया मेरा। तुम खोलो दरवाजा। आया। बैठो। अब क्या हो गया? आग लगी पड़ी है गाड़ी में। मेरा तो फेस जल गया, बाय गॉड। अरे बेबी एसी चला दिया, बस 5 मिनट में ठीक हो जाएगा। बस ठीक हो जाएगा। क्या कर रही हो? अरे बेबी बस 5 मिनट ठीक हो जाएगा। तुम्हारा अपनी माइक्रोवेव। हाँ 5 मिनट। बेबी धूप में गाड़ी माइक्रोवेव ना बने और बीवी के सामने आप बेवकूफ ना लगे, इसके लिए इंस्टॉल करो QPo REWIND कर्टेन्स, जो गाड़ी को धूप से बचाए और आपको आपकी बीवी से। QPo REWIND।